शरद पवार गटानं निवडणूक आयोगाकडे भाजप आणि शिंदे गटाविरोधात तक्रार दाखल केली आहे भाजप आणि शिंदे गटाच्या स्टार प्रचारकांच्या यादीमध्ये पंतप्रधान केंद्रीय मंत्री मुख्यमंत्री आणि उपमुख्यमंत्र्यांच्या नावाचा समावेश आहे हा आचारसंहितेचा भंग असल्याचा आरोप शरद पवार गटानं केलाय त्यामुळे निवडणूक आयोगानं याबाबत कारवाई करावी अशी मागणी शरद पवार गटानं केली इलेक्शन कमीशन में कंप्लेन दर्ज की है क्योंकि हमें लगता है कि पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट जो बहुत पुराना एक्ट है उसका जो सेक्शन 77 है उस सेक्शन 77 में नाम किसका आना चाहिए कौन है वो यादी में किसका नाम आना चाहिए इसके बारे में विस्तृत से लिखा है उन्होंने यह भी कहा है कि लीडर ऑफ द पार्टी कोई उस भी नहीं लिखा है उधर लीडर ऑफ द पार्टी लीडर ऑफ द पार्टी यानी उस पार्टी का ही लीडर उस पार्टी का प्रचारक बन सकता है तुम इसको उसको इसको उसको लाके प्रचारक नहीं बना सकते हो यह खर्चा छुपाने के लिए किया गया था शिवसेना के याद में तो और गफलत है उन्होंने तो नरेंद्र मोदी को मोदी जी को पंतप्रधान है वो पंतप्रधान आप लिख नहीं सकते हैं अमित शाह होम मिनिस्टर आप लिख नहीं सकते हैं तुम्हारे मंत्री गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के मंत्री है आप लिख नहीं सकते हैं कंटेस्ट इज गोइंग ऑन वो सब सिर्फ सदस्य है उस पक्ष के जिस पक्ष का वो प्रचार करने वाले एंड मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में उन्होंने चुनाव आयोग ने ही स्पष्टता दी है और वो भी पुराने यानी 2007 में दी है कि जो पार्टी का मेंबर नहीं है उसको लीडर ऑफ द पार्टी करके प्रचार करने का लिखित स्वरूप में अधिकारी है सेक्शन 77 सेवन वन और उसको उसको ही लेके अकाउंट ऑफ इलेक्शन एक्सपेंसेस ऑफ कैंडिडेट सेक्शन 77(1) सेवन वन ऑफ द पीपल्स रेप्रेझेंटेशन एक्ट नाईन फिफ्टी वन इलेक्शन कमिशन हे विवेक बुद्धीने वागलं पाहिजे तरच भारतात खुल्या मोकळ्या वातावरणात निवडणुका होतील असा आम्हाला विश्वास आहे निवडणूक आयोगावरती आत्ताच विश्वास दाखवणं हे माझ्या माझ्याने शक्य नाही आहे